الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم وقال النبي صلى الله عليه وسلم سباب المسلم فسوق وقتاله كفر او كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ رب العزت کا بے انتہا فضل اور اللہ کا احسان ہے اس وقت میں رمضان المبارک کا آج یہ تیسرا جمعات المبارک ہے. دیکھتے ہی دیکھتے یہ آدھا مہینہ بابرکت اور باعظمت گزر گیا, محسوس بھی نہیں ہوا, اور اب جو باقی آدھا ہے ظاہر سی بات ہے اس کا اندازہ اور بھی نہیں لگ پاتا اور کب آیا اور کب یہ ماہ گزر گیا بندہ پھر بعد میں سوچتا ہی رہ جاتا ہے. اس لیے جتنی بھی ہو سکے ہر دن کی اور ہر وقت کی ہر لمحے کی بڑی قدر کریں, اور جتنی بھی زیادہ سے زیادہ عبادت اور اس کی قدردانی ہو سکے ہمیں کرنے کا اہتمام کرنا چاہیے. آج جس عنوان پہ مجھے بات کرنی ہے, باتیں تو کئی ساری ذہن میں آ رہی تھیں لیکن جس کی بڑی سخت ضرورت محسوس ہوئی کافی دن سے, اور تقاضا تھا کہ اس عنوان کے اوپر بطور خاص اپنے مسلمان بھائیوں سے باتیں عرض کی جائیں, وہ مسئلہ ہے ہمارے یہاں پر ہماری زبان کے کنٹرول سے باہر ہونے کے سلسلے میں ایک عمل جسے بولا جاتا ہے گالی دینا. یہ عمل سارا مسلم معاشرہ عموماً اس میں مبتلا ہے, اور بطور خاص یہاں بھی مستقل طور پر آنے جانے میں لوگوں کی زبان سے باتیں ہونے میں اس کا اندازہ لگتا ہے کہ یہ گناہ ہمارے یہاں بکثرت رائج ہے. اور حد یہ ہے کہ ماہ مبارک رمضان کا بھی ہونے کے باوجود ہمیں اور آپ کو اس کے چھوڑنے کی توفیق اور ہمت نہیں ہو پاتی, اور ہوگی بھی کیسے جب ہم کوئی کام لگاتار 11 مہینے بغیر سوچے سمجھے کریں تو ایک مہینے میں تو وہ نہیں چھوٹ سکتا. اور ابھی کچھ دن پہلے حد ہو گئی, رات میں تراوی کا موقع تھا, میں یہاں مسلح کے اوپر تراوی پڑھا رہا تھا, باہر بچے کھیل رہے تھے, چھوٹے چھوٹے بچے, چھوٹی چھوٹی عمر کے وہ لڑکے روڈ کے اوپر کھیل رہے, اور وہ کھیل کے اندر جو گالیاں دے رہے تھے اتنی گندی گالیاں, اتنی فحش گالیاں, اتنی بد تہذیبی والی گالیاں, وہ چھوٹے چھوٹے بچے, ان کی عمر میرے خیال سے 8-10 سال کے قریب رہی ہوگی یا ہو سکتا ہے اس سے بھی کم عمر کے ہوں, اتنی گندی گالیاں جو حضرات یہاں تراوی میں امام کے قریب رہے ہوں گے انہوں نے ہو سکتا ہے سنی بھی ہوں, اندازہ بھی لگایا ہو کہ کیسی فحش باتیں ہمارے معاشرے میں چل رہی ہیں. بڑا احساس ہوا کہ ہم اور آپ, اللہ رحم فرمائے کہ کیسے معاشرے میں جی رہے ہیں جہاں ہماری نیو جنریشن ان گندی گالیوں کے سائے میں تربیت پا رہی ہے. اب ان بچوں کو کیا کہا جائے, ان بچوں کی تو میں سمجھتا ہوں میرے حساب سے کوئی خطا نہیں ہے, کیونکہ اصل بچے سیکھتے ہیں اپنے بڑوں سے, جو کام جو چیز ان کے بڑے کریں گے نا, بچوں کی عادت ہے اسے سیم کاپی کرنا, اسے اپنی لائف میں داخل کرنا, اسے اپنی زندگی کا حصہ بنانا. اگر ہمارے محلے کے بچوں کی زبان پہ گالیاں ہیں اور ہر بچہ اگر گالی اپنی زبان پہ لے رہا ہے, یہ علامت اس بات کی ہے کہ ان بچوں کے بڑے یا ان بچوں کے قرب و جوار میں رہنے والے یا ان بچوں کی سرپرستی کرنے والے, ان کی زبان بھی گندی ہے, جس کی وجہ سے بچوں میں یہ بد تہذیبیاں پیدا ہو رہی ہیں. اب ہر جگہ یہ چیز نہیں,
कहीं कहीं पर ऐसा भी हो सकता है कि किसी बच्चे के बड़े अपनी जबान की एहतियात रखते हो, लेकिन बच्चे जब फिर आपस में खेलते हैं, कोई बच्चा अपने बड़ों से गालियां सीखेगा, फिर दूसरा बच्चा जब उस बच्चे के साथ खेलेगा वो उससे गालियां सीखेगा, इस तरह हमारा पूरा सिस्टम इन गालियों की जद में आता चला जा रहा है। तो बहुत सारी चीजें थी कि जिस पर बात की जा सकती है, लेकिन मैंने सोचा कि ये इतना बड़ा हराम काम और गुनाह जो आज हमारे मुआशरे में ऐसा दाखिल हुआ कि जो आम गुनाह है वो तो बड़े बड़े करते हैं, लेकिन ये ऐसा गुनाह है जो हमारी न्यू जनरेशन जो बिल्कुल बच्चे हैं, टीनेज हैं, उनकी जिंदगियां यहीं से तबाह और बर्बाद हो रही है और उन्हें एहसास नहीं होता कि हम ये कैसी गलत हरकत कर रहे हैं। तो इसलिए बच्चों को नहीं, हम बड़ों को समझने की जरूरत है कि हमारी जबानी कैसी होनी चाहिए, हमारी बोलचाल कैसी होनी चाहिए और हमें अपने गुस्से को कैसे कंट्रोल करना चाहिए। इसका अल्लाह ने और रसूल ने बाकायदा तरीका बयान फरमाया। गालियां इस्लाम की नजर में क्या हैसियत रखती हैं, आप जरा अल्लाह के नबी के दो चार इरशाद मुलाहिजा फरमाएं। सबसे पहली हदीस, हुजूर अली सलाम ने फरमाया, ला तसुब्बुद्दी का फइन्नहु युकिज़ु लिस्सला, रवाहु अबू दाऊद। अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया कि मुसलमानों, तुम कभी जिंदगी में ना किसी मुर्गे को भी गाली मत देना। मुर्गा एक परिंदा, एक जानवर है, वो हुजूर फरमा रहे उसे भी गाली मत देना। वजह क्या है? फइन्नहु युकिज़ु लिस्सला, वो सुबह में आवाज निकालता है, उससे नमाज के लिए लोगों की आंख खुल जाती, कोई और खैर नहीं है उसके अंदर, सिर्फ वो फजर के वक्त में आवाज निकाल रहा है। नबी ने फरमाया इसको गाली मत देना, इसमें ये भलाई है। आप मुझे बताइए कि जिस मुसलमान भाई को हम गाली दे रहे हैं, क्या उसमें कोई भलाई मौजूद नहीं है? वो कितना ही गया गुजरा सही, लेकिन जानवर से ज्यादा तो गिरा हुआ नहीं है ना। कम से कम उसके पास में जो जिसको हम गाली दे रहे हैं कुछ भी नहीं, तो ईमान की नेमत तो मौजूद है, और ईमान की नेमत से बड़ी तो दुनिया की कोई और नेमत नहीं हो सकती। तो हम और आप अंदाजा लगाएं कि जो नबी और जो पैगंबर जानवर और मुर्गे तक को गाली देने से मना फरमा रहे हैं, वहां पे मुसलमान को गाली देना शरीयत की निगाह में कैसा खतरनाक अमल होगा। आगे फरमाया, दूसरी हदीस सुने, अल्लाह के नबी ने फरमाया, ला तसुब्बुद्दहरा फइन्नल्लाहा हुवद्दहर। यह मशहूर हदीस है, मुस्लिम शरीफ के अंदर मौजूद है। क्या फरमाया? कि तुम लोग जमाने को गाली मत देना। क्या मतलब? यानी कभी कभी बारिशें हो रही हैं, आदमी निकल नहीं पा रहा, हर तरफ कीचड़ है, हर तरफ परेशानी, अब बंदा बैठ के बारिशों को गालियां देनी शुरू कर दे। गर्मी बहुत लग रही है, बेचैन हो रहा है, सारी रात परेशान हो रहा है, अब पता लगा गर्मी को उल्टा सीधा बकना शुरू कर दिया। सर्दी के अंदर कांप रहा है, कंट्रोल से बाहर हो रही है, पता लगा सर्दी को कोसना शुरू कर दिया। फरमाया, ला तसुब्बुद्दहर, कभी जिंदगी में मौसम को गाली मत देना। क्यों? अल्लाह के नबी ने फरमाया, फइन्नल्लाहा हुवद्दहर, ये जमाना, ये हालात, ये मौसम, ये खुद से नहीं आते, ये अल्लाह के लाने से आते हैं। असल इनको लाने वाला अल्लाह है, तुम गाली इनको दोगे लेकिन वो गाली रब तक पहुंचेगी। फरमाया इसको भी गाली देने की इजाजत नहीं। आप अंदाजा लगाएं और गौर करें, इस्लाम गाली का मसला कहां तक खत्म फरमा रहे और कितनी ज्यादा ताकीद की जा रही है गाली देने के ऊपर, कि आपको कतान ना तो जानवरों के लिए ये अल्फाज बोलने, ना मौसमों के लिए ये अल्फाज बोलने, किसी के लिए आपको ये लफ्ज बोलने की इजाजत नहीं। हमारे पास जानवर भी अगर है, गाय भैंस भी अगर है, हम उन्हें चला रहे हैं, लेकर के जा रहे हैं, उन्हें मार भी रहे हैं, तो उन्हें चलाइए, उनके हल्का पुल्का सा मार लगा दीजिए उन्हें चलाने के लिए, अलग बात है, लेकिन पता लगा उनके डंडा मार रहे हैं और गाली साथ में दे रहे हैं, इसकी इजाजत नहीं है शरीयत में। वहां भी गुनाह मिलेगा हमें, वहां भी हम गुनाहगार होंगे अगर हमने वहां पर जानवर के साथ भी गाली का मामला किया, वहां भी इजाजत नहीं है। जमाना तो बेजान चीज है,
मौसम में कोई जान नहीं है, इसमें कोई रूह नहीं है, उसको भी गाली देने से मना किया जा रहा है, तो आप सोचें कि जानवरों को या फिर इंसान को और फिर मुसलमान को गाली देना कैसा खतरनाक अमल होगा। लेकिन हमें एहसास नहीं कि हम ये कैसी गलती कर रहे हैं अपनी जिंदगी में। और आगे सुने अगली हदीस, वो सुन करके तो आप हैरान रह जाएंगे। हुजूर ने क्या फरमाया, अल्लाह के नबी ने फरमाया ला तसुब्बु शैतान, अल्लाह के नबी ने फरमाया तुम खबरदार शैतान को भी गाली मत देना, शैतान को भी गाली देने की इजाजत नहीं है। और अल्लाह के नबी ने शैतान तक को गाली देने से मना फरमा दिया, शैतान को भी गाली देना जायज नहीं। क्या फरमाया, वतअव्वज़ू बिल्लाहि मिन शर्रिही, फरमाया अगर तुम्हें शैतान पे गुस्सा आए तो उसको गालियां मत देना, फरमाया कि अगर उस पे गुस्सा आए तो उसके शर से पनाह मांगना, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना। ये असल हुक्म है गाली देने की, शैतान तक को इजाजत नहीं। अब आप जरा मुझे बताएं कि शैतान जो अजली और अबदी जहन्नमी है, जिसका जहन्नमी होना कुरान ने जिक्र कर दिया, जिसके जहन्नमी होने पे मोहर लगा दी, और जिसका अल्लाह की निगाह में मर्दूद और मलऊन होना खुद कुरान ने नकल कर दिया, अल्लाह के नबी उस शैतान तक को गाली देने से मना फरमा रहे हैं, और हम मुसलमान एक दूसरे को नाउज़ु बिल्ला गाली दे तो फिर उसका मामला सोचे कि कैसा खतरनाक होगा। और हमें एहसास नहीं हो रहा और हमें अंदाजा भी नहीं होता कि हम क्या कलीमात अपनी जबान से निकाल रहे हैं। ये तो अहादीस हैं, आप अल्लाह का कलाम देखें, एक आयत मुबारक सुने, वो और ज्यादा आपको हैरत में डालेगी। क्या है आयत मुबारक कुरान के अंदर, अल्लाह ने इरशाद फरमाया वला तसुब्बुल्लदीन यदउन मिन दूनिल्लाह फयसुब्बुल्लाह अदवम बिगैरि इल्म, सूरह अनआम के अंदर ये आयत पाक मौजूद है। फरमाया कि तुम लोग काफिरों के खुदाओं को, जिनको ये काफिर पूजते हैं ना, अल्लाह का कुरान कह रहा है इनके खुदाओं को भी गालियां मत देना। ये जो इनकी मूर्तियां हैं, जो इनके खुदा हैं, जिनकी ये पूजा कर रहे हैं काफिर, कुरान कह रहा है। यहां पे मामला हदीस से भी ऊपर चला गया, ये अल्लाह के कुरान की आयत है। अल्लाह फरमा रहे हैं कि काफिरों के खुदा को, काफिरों के बुतों को, इनको भी गाली देने की मुसलमानों को इजाजत नहीं है, मुसलमान इन्हें भी गालियां ना दें। अब आप जरा अंदाजा लगाएं और इन हदीसों में आयात कुरानी में गौर करें कि जो मजहब और जो इस्लाम इतनी ज्यादा पाबंदी लगा रहा है कि जानवर को गाली देने की इजाजत नहीं, जमाने को गाली देने की इजाजत नहीं, काफिरों के खुदाओं को गाली देने की इजाजत नहीं, शैतानों को गाली देने की इजाजत नहीं, फिर एक मुसलमान को गाली देना और फिर एक मुसलमान के लिए गालियों के अल्फाज इस्तेमाल करना कैसे हमारे लिए जायज हो जाएगा? कितना गिरा हुआ और घटिया अमल होगा ये नऊज़ु बिल्लाह हमारा। और अगर हम बड़े, जो सारे घरों के बड़े और हम जो जिम्मेदार बने हुए हैं और हम जो सारे अपने घरों के जिम्मेदार हैं, अगर हम अपने घरों के जिम्मेदार और हम अपने घरों के बड़े अगर अपनी जबान पे कंट्रोल नहीं रखेंगे और हम अगर गालियां देंगे, आप यकीन मानिए औलाद को फिर हम कभी गाली से नहीं रोक सकते, कभी नहीं रोक सकते गालियों से। अगर घर में बड़ा आदमी गालियां दे रहा है तो उसकी औलाद यकीनन गालियां देगी, क्योंकि जब वो देख रहा है कि मेरा बाप मेरी मां को दिन भर गालियां बकता है, मेरा बाप मुझे दिन भर गालियां बकता है, तो वो बच्चा फिर अपने दोस्तों को गालियां क्यों नहीं देगा? और फिर वो एक दिन ऐसा भी आएगा कि वही औलाद अपने बाप को भी गालियां देगी, फिर परेशान होते, फिर भागे फिरते कि तेरी इतनी हिम्मत के तूने बाप को गाली दी। अरे जनाब गुस्ताखी मुआफ कीजिए, बच्चे की नहीं थी हिम्मत, बच्चे की कोई मजाल नहीं थी कि वो आपको गाली देता। ये मजाल और ये हिम्मत, ये ताकत आपकी जबान ने उसके अंदर पैदा की, जो रात दिन आपने घरों में गालियां बकी उससे बच्चे को तहजीब मिली, इसलिए उसने आपके मुंह पे गाली दी।
उस बेचारे को क्या पता कि ये गलत चीज है, वो क्या जाने। कभी अगर बच्चा गलती से गाली का लफ्ज घर में निकाल भी ले, बड़े गालियां ना दे, फिर बच्चा कभी निकाल भी ले, एक जोर का थप्पड़ अगर उसके पड़ता, जोर की मार अगर पड़ती सारी जिंदगी के लिए, वो हिम्मत ना कर पाता कि मुझे घर में आके गालियां देनी, कभी हिम्मत ना कर पाता। लेकिन कैसे होगा ये जब माशाल्लाह सारे बड़ी गालियों में लगे हुए और इतनी आम है हमारे मुआशरे के अंदर कि अब हमें इसका गुनाह होने का तसव्वुर भी खत्म हो गया। अहादीस में गौर करें आप, हदीस सुने, आगे मेरे नबी ने फरमाया सिबाबुल मुस्लिमी फुसूकुन व क़िताबुहु कुफ्रुन। हुजूर ने फरमाया मुसलमान को गाली देना, जो बंदा मुसलमान को गालियां दे रहा है वो बंदा फासिक कहलाएगा। मुसलमान को गाली देने वाला फासिक है, और फासिक का मतलब पता है आपको क्या होता है, कभी वजाहत करेंगे इंशाल्लाह। आज इतना याद रखिए कि फासिक बंदा वो होता है कि जिसकी गवाही तक शरीयत मोतबर नहीं मानती। वो अगर कहीं आकर के गवाही दे और ये कहे कि मैं इस मामले में गवाही देता हूं, शरीयत कहती है ये फासिक है, इसकी गवाही मोतबर नहीं, जब इसकी जबान कंट्रोल में नहीं ये गालियां बकता फिरता है तो इसकी गवाही का क्या एतबार किया जाएगा। शरीयत उसकी गवाहियां तक मोतबर नहीं मानती। फासिक आदमी का मामला यह होता है, वो बंदा नमाज पढ़ाने के काबिल नहीं, इमामत के लायक नहीं, जिसकी जबान गंदी है, जो लोगों को गालियां बकता फिर रहा है, ऐसा बंदा इमामत के भी काबिल नहीं, फासिक है वो। आप अंदाजा लगाएं अल्लाह के पैगंबर कैसी सख्त वईद बयान फरमा रहे। इसी तरह एक और हदीस सुने, मेरे नबी ने फरमाया इन्ना अल्लाह युबगिज़ुल फाहिशल बदीअ। हुजूर ने फरमाया अल्लाह नफरत करता है, अल्लाहु अकबर, इस हदीस के अंदर तो नाराजगी का सारा मामला पार हो गया। यह तिर्मिजी शरीफ की रिवायत है और इमाम तिर्मिजी ने इस हदीस की सनद को सही करार दिया है। फरमाया कि अल्लाह नफरत करता है, किससे नफरत करता है, अल्फाइशल बजीआ, जो जबान से फुहुश और गंदी बातें निकाले और बेहुदा बातें लोगों को बके, अल्लाह ऐसे शख्स से नफरत फरमाता है। ये गालियों में बेहुदा बातें तो बकी जा रही हैं, फुहुश बातें बकी जा रही हैं, आजकल जो गालियां दी जा रही हैं और जो वो छोटे छोटे बच्चे हमारी रोड पे गालियां दे रहे हैं, आप यकीन माने वो इतनी गंदे अल्फाज हैं कि कोई शरीफ आदमी उसको जबान पे नकल करने के लिए भी लाना पसंद नहीं करेगा, इतने गंदे अल्फाज बोले जा रहे। लेकिन हमें समझ में ही नहीं आता, हमें और आपको एहसास ही नहीं होता कि हमें और आपका मामला, हम नमाजें पढ़ते रहें, जकात हज कुर्बानियां करते रहें, अगर जबान गंदी है, हुजूर ने फरमाया अल्लाह नफरत फरमाता है, ऐसे शख्स से अल्लाह का महबूब नहीं बन सकता अगर जबान गंदी कोई बंदा इस्तेमाल कर रहा। तो ये हदीसें मैंने बहुत सोचा कि और उनवानात थे कि इस पे मैंने कहा कि नहीं, इस वक्त में हमारे लिए जरूरी है कि हम अपने आमाल की बात बाद में करें। जो नासूर, जो बीमारियां हमारी रूह को वीरान कर रही है, हमें उन गुनाहों का जिक्र करना चाहिए ताकि हमारा मुआशरा उन गुनाहों से पाक हो, उन चीजों को हम गलत समझें। और एक आखिरी हदीस गाली के ताल्लुक से मेरे नबी ने फरमाया, वो भी अजीब हदीस है, फरमाया अल मुस्ताबानी, फरमाया कि जब दो बंदे एक दूसरे को गालियां दे, एक ने गाली दी दूसरा गाली दे रहा है, फअलल बादी मिनहुमा, तो हुजूर ने क्या फरमाया कि जिस बंदे ने पहले गाली दी है, अब सामने वाला जो गाली देगा तो उस पहले नंबर पे गाली देने वाले को अपनी गाली का भी गुना मिलेगा, और फिर सामने वाला भी जो गालियां देगा उसका गुना भी उस पहले वाले ही को मिलेगा। अंदाजा लगाएं, जब हम किसी को गाली दे रहे हैं, अल्लाह के नबी ने फरमाया तुम्हें तुम्हारा मिल गया, अब जो सामने वाला रिटर्न में तुम्हें देगा, जाहिर सी बात है वो भी देगा, अगर वो ताकतवर है तुम्हारे मुंह पे गालियां देगा, और अगर कमजोर है ना
तुम चाहे मुंह पे ना दे, जैसे ही तुम पीठ फेर के जाओगे ना, वो घर पे जाकर के इतनी गालियां देगा कि बंदा सोच नहीं सकता, वो वहीं से ईसाले सवाब कर रहा होगा। अब वो ईसाले सवाब नहीं हो रहा, वो ईसाले अजाब हो रहा है, अजाब को पहुंचाया जा रहा है। अब वो सामने वाला हमारी गाली के रिटर्न में जो गालियां दे रहा है ना, उसका गुना भी हमारे सर पे। तो बंदा सोचे कि मैं अपनी आखिरत कितनी वीरान कर रहा हूं। लेकिन आगे अल्लाह के नबी ने फरमाया, इल्ला इदा तदा, हां अगर पहले नंबर पे देने वाले ने एक गाली दी लेकिन रिटर्न में उसने तीन गालियां दी, उसने कहा जैसे सलाम में बढ़ा के देना चाहिए ऐसे ही गालियां दो चार बढ़ा के दो इसे, अब क्या होगा? हुजूर ने फरमाया कि अब इसको जो है ना, पहले वाले को गुना सिर्फ उतनी गाली का मिलेगा जितनी इसने दी थी, बाकी जो एक्स्ट्रा बढ़ा करके वो दे रहा है फिर वो बाकी उसी के सर पे पड़ेगी, वो इधर ट्रांसफर नहीं होगी। जितनी इसने दी थी उसके बराबर तो इसके सर पे, लेकिन जो उसने बढ़ाई है वो उसी के सर पे है। हम और आप अब सारे अंदाजा लगाएं और गौर करें कि गाली का अल्लाह और उसके रसूल की निगाह में कितना गिरा हुआ मकाम है और कैसी वाहियात ये हरकत है। मैंने ये सारे कुरान की आयतें और अहादीस मुबारक आपको सुनाई है, हम सब इरादा करें आज से कि इंशाल्लाह इस बुरी हरकत को छोड़ेंगे इंशाल्लाह। और आसान तरीका, अगर कभी जबान से गाली निकल जाए अपने ऊपर जुर्माना तय करें कि एक गाली पे 50 रुपए निकालूंगा मैं, एक गाली पे 50 रुपए। जब एक दिन में हमारे 400-500 रुपए ढीले होंगे ना, अगले दिन फिर अकल खुद ठिकाने लग जाएगी कि यार गाली देना बड़ा महंगा पड़ रहा है, चल गुस्सा पी ले वो ज्यादा अच्छा है, फिर आसान हो जाएगा। और दो रकत तौबा की पढ़े, जब भी गाली निकले जबान से दो रकत पढ़कर अल्लाह से मुआफी मांगे, तौबा करें, और अब तक भी जो हमने ये गालियां दी हैं उसके लिए भी अल्लाह से तौबा करें, क्योंकि हमने सुन लिया कि ये कितना बड़ा गुनाह है, कितना हराम काम है और कैसा सख्त गुनाह है, कबीरा है। इसलिए मेरी अल्लाह से दुआ है, अल्लाह खुद मुझको भी और आप सारे हजरात को इस बुरे अमल से महफूज फरमाए। अखीर में एक बात अर्ज कर दूं कि सदकतुल फितर जो है इस मर्तबा, वो किस मेयार से हमें अदा करना है, वो याद रखिएगा, चार मेयार हैं। नंबर एक, पहली मकदार है 42 रुपए, कितने 42, या तो 42 रुपए फी नफर, जितने भी आदमियों हर एक की तरफ से 42-42 निकाल के अदा करनी है, पहला। उसके बाद दूसरा दर्जा है, दूसरे में आता है वो मेयार है 183, कितना 183। तीसरा दर्जा है 500 रुपए, कितने 500। ये तो याद भी नहीं कर रहे आप, 42 में तो सब बोल लिए, 183 500 में गायब हो रहे हैं, सब बोल तो लीजिए, क्या पता अल्लाह अमल की तौफीक दे दे। तीसरा कितना बताया 500, और चौथा है 732 रुपए एक का फितरा, कितना 732। पहला है गेहूं के हिसाब से, दूसरा है जौ के हिसाब से, तीसरा है खजूर के हिसाब से, और चौथा है किशमिश के हिसाब से। हुजूर ने ये चारों चीजें बयान की हैं, हमने चारों के हिसाब से बता दिया। अल्लाह ने आपको ज्यादा की गुंजाइश दी, आप ज्यादा वाला निकालें, और अगर नहीं है ज्यादा गुंजाइश तो फिर 42 वाला भी निकाल दें तो अदा हो जाएगा। लेकिन अगर अल्लाह ने हैसियत दी है तो फिर हमें 183 या 500 या 732 तक भी जाना चाहिए। तो दोहरा दीजिए, नंबर एक, अरे उधर एक नंबर पे उसे ले लीजिए, कौन सा है, चलिए 42 ही ले लीजिए। नंबर दो 183, नंबर तीन 500, और नंबर चार 732। हमें कौन सा निकालना है जो हमारी हैसियत से अच्छे हो इंशाल्लाह, अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए।